मुझे कोरोना हो गया। सो वेलकम बैक गाइज, न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। सो आज के इस वीडियो में कुछ न्यू ट्राई करने वाले हैं। सो सबसे पहले तो तैयार हो जाते हैं हम लोग, क्योंकि तैयारी ज़रूरी है। आपको पता होगा कि आज हम क्या करने वाले हैं, आपने थंबनेल देखकर ही क्लिक किया है। तो जी हाँ, आज हम करने वाले हैं स्नीजिंग चैलेंज। तो इतने सारे हमारे पास पत्ते हैं और पन्नियाँ हैं और देख सकते हो पूरी तैयारी करके बैठे हैं। लेकिन इसमें एक चीज़ है कि अगर मैं छींक लूँगा, यहाँ पर मारूंगा, तो घर वाले बोलेंगे क्या कर रहा है, क्या हो गया। सो क्या करना पड़ेगा अभी। चलो गाइस स्टार्ट करते हैं। तो बिना किसी टाइम वेस्ट किए सबसे पहले ये लिया हमने, ये काफ़ी, ये देख सकते हो, ये है ये आज रुलाएगा लिटरली। तो स्टार्ट करते हैं। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है। चलो फिर एंड नेक्स्ट वीडियो कुछ अलग करेंगे, कुछ यूनिक सा, कुछ और चैलेंज करेंगे। आप कमेंट में बताना क्या करें। तो स्टार्ट करते हैं। एक बहुत मज़ा आ रहा है। अभी देखो घर कितना होता है। नहीं, इसमें ही करते हैं अभी। तुम बहुत तेज हो रहे हो। कितना हुआ पता नहीं। मेरे को कैमरे को देखकर हंसी आ रही है गाइस, जब भी देखता हूँ हंसी आ जाती है। यू कैन डू इट, मैं कर सकता हूँ। सॉरी गाइस, मैंने गलत बोला था। यू कैन डू इट नहीं, आई कैन डू इट। मैं कर सकता हूँ। पटेल कर सकता है तू। मैं ये किस लिए लेकर आया था, आपको कुछ आइडिया है? इतना लेकर आया था मैं, पूरे नीम का पत्ता तोड़। अभी तो इस नाक में तो पूरा बाकी पड़ा है, इसमें ही हो रहा है अभी। बाहर बोल रहे मेरे बारे में बात चल रही है।
वीडियो को छोड़ कर मत जाना यार, इतनी मेहनत करके बना रहा हूँ, पूरी हालत ख़राब हो गई पता है, समझ रहे हो। ऐसा लग रहा है जैसे मुझे जुकाम वगैरह सब कुछ हो गया, कोरोना वगैरह जो भी। मुझे कोरोना हो गया। गाइस अभी और नहीं होगा यार, हालत पतली होगी पूरी। इधर पता नहीं जैसे कुछ अटक गया हो। इस वीडियो में इतना ही, हो सके तो सब्सक्राइब शेयर कर देना। बाकी बाय बाय, आज तो गुड नाइट, अभी नींद आ रही बहुत तकलीफ आ रही। मेरे से नाटक नहीं होगा, सॉरी, गुड नाइट। अभी गुड नाइट, बाय, टाटा, टेक केयर। और भी कुछ है तो कमेंट बॉक्स में डाल दो यार। अगला चैलेंज क्या करूं, कमेंट बॉक्स में भर दो पूरा का पूरा कि अगला क्या चैलेंज करूं। भर दो भर दो भर दो भर दो। बाय बाय, टेक।